बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शाइज कुकिंग कॉर्नर। तो सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कर लें और बेल के बटन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें। जैसे कि आप सबको पता है कि सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई है, तो सबको नज़ला ज़ुकाम और खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो उसके लिए मैं एक बहुत ही अच्छा कहवा आपसे शेयर करने जा रही हूँ, कहवे की रेसिपी। तो आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। 3 कप मैंने पानी लिया है, उसमें मैं ये जो मैंने गार्लिक लिया है, ये मैंने 2 लहसुन के जवे ले लिए थे, वो इसमें डाल दूंगी। अदरक लिया मैंने, ये तकरीबन मैंने 1 इंच का टुकड़ा लिया था, इसको इस तरह मैंने स्लाइस में कट कर लिया है, वो भी डाल दूंगी। 3 से 4 अदद मैंने इलायची ली है, वो डाल दूंगी। दालचीनी के मैंने 3 टुकड़े लिए, वो भी डाल दूंगी। ग्रीन टी लिया मैंने 1/2 टीस्पून, ये भी डाल दूंगी। अब इन सब चीज़ों को मैं एक साथ इतना पका लूंगी कि 2 कप ये पानी रह जाए। अब इसको मैं पकाना स्टार्ट करती हूँ। कहवे को मैं लो फ्लेम करके इतना पका लूंगी कि ये 2 कप जितना रह जाए। कहवा यहाँ पे जो अच्छी तरह से पक रहा है। इसमें जो हमने अदरक और लहसुन डाला है, आपको पता है उसके कितने फ़ायदे हैं। लहसुन जो है हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। अगर हाई ब्लड प्रेशर हो तो वो लो हो जाता है उससे। इम्यून सिस्टम को हमारे बेहतर करता है लहसुन। उसके अलावा जो अदरक है, उससे हमें जो खांसी और चेस्ट इन्फेक्शन होता है वो उसको दूर करता है। इसलिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद कहवा है। आप इसको ज़रूर घर पे बना कर ट्राई कीजिएगा। अब कहवा बन गया, मैं इसको इसमें डाल दूंगी। इसी तरह मैं दूसरे में भी डाल लूंगी। अब इसमें मैं हनी डाल दूंगी। हनी आप इसमें अपने टेस्ट के मुताबिक भी डाल सकते हैं। और इनको अच्छी तरह मैं मिक्स कर लूंगी। लेमन जूस डाल दूंगी इसमें और मिक्स कर लूंगी मैं इसको अच्छी तरह से। तो कहवा हमारा यहाँ पे रेडी हो चुका है। आप इसको जरूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।